अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शाहज़ैब अली और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बहुत ही मज़ेदार वेजिटेबल सैंडविच बनाने की रेसिपी। ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए देखते हैं ये किस तरह बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको बनाने के लिए बहुत थोड़ी चीज़ों की ज़रूरत है, जिनमें सबसे पहले एक दरमियानी साइज़ की गाजर लेनी है और थोड़ी सी बंद गोभी लेकर इनको बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है। इसके बाद थोड़ा सा चिकन लेना है और इसको अच्छे तरीके से बॉईल करके इसके रेशे करने हैं और जितने सैंडविच बनाने हैं उतने ब्रेड स्लाइसेस लेने हैं। इसके बाद एक बाउल लेना है और इसमें गाजर और गोभी का चॉप डाल देना है। ये डालने के बाद इसके अंदर चिकन के रेशे शामिल करने हैं और फिर हस्बे ज़रूरत इसमें मायनीज शामिल कर देना है। फिर इसमें मसाले शामिल होंगे। मसाला में सबसे पहले 1 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और 1 चम्मच नमक की शामिल होगी। ये दोनों चीज़ें शामिल करने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अगर आपको मायनीज़ कम लगे तो आप इसमें और शामिल कर सकते हैं। तो अब ये अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। इसके बाद हम लोगों ने ब्रेड स्लाइसेस लेने हैं और अच्छे तरीके से इसकी कनियाँ उतार देनी हैं। कनियाँ उतारने के बाद हम लोगों ने एक सिंगल ब्रेड का स्लाइस लेना है और इसके ऊपर जो हम लोगों ने वेजिटेबल का बैटर तैयार किया था वो अच्छे तरीके से लगा देना है। इसके ऊपर अच्छे तरीके से बैटर लगाने के बाद दूसरा ब्रेड का स्लाइस ऊपर रखना है और जिस मर्ज़ी शेप में आप लोग पसंद करें आप इसको काट कर लें। हम लोग इसके डबल स्लाइस कर लेते हैं। इस जगह पे हम लोग का वेजिटेबल सैंडविच तैयार हो गया है। अब जो बाकी बैटर तैयार किया था हम लोग उसके भी तैयार कर लेंगे। तो नाज़रीन आप देख सकते हैं कि आज के हमारे वेजिटेबल सैंडविच तैयार हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद है। अगर आपको ये पसंद है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तो इसी के साथ अल्लाह हाफ़िज़।